हेलो दोस्तों, तो भाई के गैराज की इस नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं फ्लैट टायर चेंज करने की। दरअसल कार तो बहुत लोग यूज़ करते हैं, लेकिन कार अगर पंचर हो जाए तो टायर कैसे चेंज करते हैं बहुत कम लोग को पता है। तो इस वीडियो में आप सभी को सिखाना चाहता हूँ कि फ्लैट टायर, अगर आपकी गाड़ी का फ्लैट टायर हो जाए तो उसको कैसे चेंज करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि अगर आपकी गाड़ी का फ्लैट टायर हो गया तो सबसे पहले आपको ये करना होगा, अपने कार को किसी ऐसी जगह बराबर जगह पार्क करिए कि जहाँ पर आप आराम से जैक लगा के कार को उठाए भी तो भी कोई दिक्कत ना हो। तो जैसे कि अब आप पहली पिक देख सकते हैं, तो पहली पिक में आप ये दिखेगा कि कार, अगर जब आपने अपनी कार को पार्क कर दिया है तो उसके बाद फिर आप हैंड ब्रेक खींचिए और रिवर्स गियर लगा दीजिए, ताकि कार वापस जब आप नट खोलें तो कार पीछे ना जाए। फिर अब हम लोग चलते हैं दूसरी पिक में। दूसरी पिक में आपको दिखेगा कि आपका जैक इक्विपमेंट्स जो आपको कार के साथ मिलता है, एक आपका होगा जैक, और उसके बाद होगा आपके पास जैक हुक, जैक ओपनर भी कहते हैं, और एक स्पैनर। तो ये तीन चीज़ आपके कार के साथ मिलता ही है टायर चेंज करने के लिए। फिर उसके बाद आप अपना जो स्पैनर है वो लगा, जो व्हील आपका पंचर हुआ है उसके किसी भी एक नट पे लगा दें। फिर उसके बाद आप उसको खोलने का ट्राई कर, ढीला करें सबसे पहले। अभी आपको जैक लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ स्पैनर लगाएं और खोलना चालू करें। तो हमेशा आप इस बात का ध्यान रखें, हो सकता है आपको चढ़ना पड़े, क्योंकि जहाँ भी आप टायर चेंज करवाते हैं वो सब कुछ ज़्यादा ही अपने एयर गन से टाइट कर देते हैं, या फिर कुछ ज़्यादा ही जो दम लगा के कस देते हैं, तो हो सकता है आपको खड़ा होना पड़े। तो ये आपको ध्यान, पहली चीज़ जो आपको ध्यान रखना है, नट आपका हमेशा एंटी क्लॉकवाइज खुलेगा। और जब आप खोलें तो हमेशा ऑल्टरनेट नट्स एक साथ खोलें। एक बार जैसे इधर का नट खोलें तो फिर इधर का नट खोलिए, और फिर इधर का खोलें तो इधर का खोलिए। इसको नट को पूरा निकालना नहीं है, बस खोलना है, ढीला करना है। फिर उसके बाद तो अब आप जैसे नट खोलिए तो उसके बाद फिर आप अपने जैक निकालिए। तो देखिए, जैक दो तरह से लगाया जा सकता है। हाँ तो दोस्तों, जैसे कि हम लोग बात कर रहे थे कि देखिए, दो तरह की कार्स होती है। जैसे पुरानी कार्स में जैक स्पेसिफिक कोई जगह नहीं दिया रहता था, हम लोग कहीं भी चेसिस में लगा देते थे, मगर उससे बेंडिंग होने लगता है चेसिस में अगर आप कहीं भी जैक लगा के यूज़ करेंगे। तो अब जो नई कार्स आ रही है उसमें अलग से स्पेसिफिक पॉइंट बनाया जाता है कि आप यहाँ पर जैक अटैच करें। तो इस पिक में आपको देखने को मिलेगा कि ये छोटे छोटे ट्रायंगल बने हुए हैं, ये सब स्पेसिफिक पॉइंट्स है, यहाँ पर आप जैक लगा सकते हैं। इसको अलग से स्ट्रेस देकर बनाया जाता है कि ये ज़्यादा स्ट्रेस को हैंडल कर सकें। इसी तरह से आपके जैक में भी पॉइंट्स बने रहते हैं कि ये दोनों पॉइंट्स आपस में कोइंसाइड कर जाएं, जो आप इस पिक में देख सकते हैं। उसके बाद फिर आप अपना जैक अटैच करिए, फिर जैक हैंडल अटैच करिए। और जैक हैंडल में कई बार होल बना रहता है जिसमें आप स्पैनर भी अटैच करके आराम से खोल सकते हैं। तो ये आपको इस पिक में दिख जाएगा। इसके बाद जब आप अपने जैक लगा के खोल लें, आपका कार ऊपर उठ जाए, और हाँ, खोलने के लिए आपको क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा। तो जब आपकी कार ऊपर उठ जाए तो आप टायर का नट तो ढीला कर ही चुके हैं, तो फिर उसको और ढीला कर, मतलब नट्स खोल के निकाल लीजिए, फिर टायर आपका बाहर आ जाएगा। फिर टायर आपका जब देखिए अगले पिक में जैसे आपको दिख रहा है कि टायर बाहर आ चुका है। उसके बाद टायर को ले जाएं, पंचर चेक करवाएं, या फिर आप अगर आपको स्पेयर व्हील लगाना है तो स्पेयर व्हील निकाल के लगा दें। तो जब आप स्पेयर व्हील लगाएंगे तो उस टाइम पे भी आपको ध्यान रखना है कि स्पेयर व्हील लगाते टाइम आप ऑल्टरनेट नट्स को ही लगाइए। ऑल्टरनेट नट्स को जब आप क्लॉकवाइज घुमाएंगे वो भी थोड़ा सा ही चढ़ाएगा, पूरा टाइट मत करिएगा। इस बात का आप ध्यान रखिए कि आपको टायर पूरा टाइट नहीं करना है स्पैनर जैक पे रहते हुए। तो जैसा कि आप पिक में देख सकते हैं, फिर उसको आप टाइट करें, ऑल्टरनेट नट्स को एक बार टाइट किया, फिर ऑल्टरनेट नट्स को टाइट किया, फिर अगले पिक में देख सकते हैं। फिर उसके बाद जैक हटा दीजिए। फिर जैक हटाने के बाद आप वापस उसको टाइट करिए। हो सकता है आपको थोड़ा चढ़ना भी पड़े उसको टाइट, नट को टाइट करने के लिए, जैसा कि आप इस पिक में देख सकते हैं। फिर आप जैक अपना पॉइंट से निकाल दीजिए और आपका टायर पूरी तरह चेंज हो चुका होगा। तो मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपको समझ में आ गया होगा कि आपको टायर कैसे चेंज करना है। और प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और कुछ नया कंटेंट मैं लाने का कोशिश कर रहा हूँ, हो सकता है कल, या कल नहीं मतलब परसों, आप मेरे चैनल पे एक नया मस्त कंटेंट देखेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जैसे पुरानी कार्स होती है, मासी, सॉरी छोटे से ब्रेक के लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, जो पुरानी कार्स होती थी उसमें कोई जैक स्पेसिफिक जगह नहीं होती थी, तो जैक हम लोग कहीं भी लगा सकते थे। अरे यार।